গতকালকে একজন গর্ভধারিণী মা বাচ্চা প্রসব করতে আসার সময়ে রেলগেট বন্ধ থাকার কারণে এই জায়গাতেই তার বাচ্চা প্রসব করতে সে বাধ্য হয়। এই খবরটা যখনই আমাদের কালিয়াচক ব্রেকিং নিউজ চ্যানেলের স্টুডিওতে আসে, সঙ্গে সঙ্গে সেই খবরের পাড়তাল করতে আসি আমরা যে সেই গর্ভধারিণী মাকে কেন বাচ্চা প্রসব করতে হলো। পুরো রেল দপ্তরের কাছে গিয়ে এইটুকুন অবশ্যই সমস্যা সমাধানের অবশ্যই আমরা চেষ্টা করব যে ফ্লাইওভার হওয়ার কথা সেই ফ্লাইওভারের জায়গাটা এখন এই সেই সমস্যাটা কোথায় গিয়ে আটকা পড়ে আছে। আজ 24 ঘন্টার মধ্যে কালিয়াচক ব্রেকিং নিউজ চ্যানেল তাকে পাড়তাল করে দেখবে যে কালিয়াচক কালিকাপুর রেলগেটের সমস্যা এই ভারতের মধ্যে কোন জায়গায় আটকা পড়ে আছে এবং কেন পড়ে আছে, সেটা কত দিনের মধ্যে আমরা এই ফ্লাইওভারটা পাবো ইত্যাদি সমস্ত কিছু প্রতিবেদন আমরা তৈরি করতে চলছি। তাই কালিয়াচকের পূর্ব থেকে পশ্চিম, উত্তর থেকে দক্ষিণ যত কালিয়াচক বাসী আছেন সমস্ত কালিয়াচক বাসীকে কালিয়াচক ব্রেকিং নিউজ চ্যানেলের পক্ষ থেকে জানানো হচ্ছে যে উইদিন 24 আওয়ার 24 ঘন্টার মধ্যে এই রেল গেটের ফ্লাইওভারের যে সমস্যা সেই সমস্যাটার সমাধান কোথায় কিভাবে হবে কালিয়াচক ব্রেকিং নিউজ চ্যানেল সেই সম্বন্ধে একটা প্রতিবেদন এখনই তৈরি করতে চলছি আমরা। আপনারা শুধু আমাদেরকে ফলো করে রাখুন এবং এই মুহূর্তে কালিয়াচক ব্রেকিং নিউজ চ্যানেল টিম মালদা ডিভিশনাল রেলওয়ে ম্যানেজারকে গিয়ে তলব করার চেষ্টা করবে যে এই সমস্যাটা কোথায়, তার উত্তরটা কি নিয়ে আসবো তা জানতে এই মুহূর্তে আপনাদেরকে বলা হচ্ছে ফার্স্ট গ্রাউন্ড রিপোর্ট পেতে কালিয়াচক ব্রেকিং নিউজ চ্যানেলের ইউটিউব চ্যানেলটিকে এখনই সাবস্ক্রাইব করে রাখুন। থ্যাংক ইউ কালিয়াচক ব্রেকিং নিউজ চ্যানেল। ফ্লাইওভারের কাগজ সেইখানে কোন অফিসারের কিংবা কোন অধিকারীর কাছে চাপা পড়ে আছে, কোথায় পড়ে আছে সেইটা কিন্তু জানার জন্যই আজকে কালিয়াচক ব্রেকিং নিউজ চ্যানেলে রাত 8টায় ইউটিউব চ্যানেলে আপনারা সাবস্ক্রাইব করে দেখুন যে আমরা এসেছিলাম ডিআরএম মালদা অফিসে, সেই যে কালিয়াচকের একটা রেল গেটের সমস্যা নিয়ে সেই সমস্যার সমাধান কতদূর গিয়ে হবে সেটাও কিন্তু আমরা আপনাদের সামনে রাখবো এবং আরো যে পিডব্লিউডি অফিসার কি বলছেন সেটাও কিন্তু আপনাদেরকে শোনানোর চেষ্টা করব এবং তার কাছে গিয়ে কি কতটা সমাধান হচ্ছে সেটাও কিন্তু আপনাদের সামনে আমরা তুলে ধরব। যে রেল গেটটা প্রবলেম স্যার উসকে বারে মেয়ে জাননা স্যার, आप तो जा रहे हैं सर, बस कहाँ तक छोड़ स्टेटस कहाँ तक छोड़ के जा रहे हैं बस यही जानना है सर। आप इंचार्ज में हैं मालदा के और आप ही अगर नहीं बता पाएंगे तो क्या होगा सर? अरे सर जी सर। हेलो हेलो जी, नमस्ते सर। हाँ नमस्कार सर, कलियाचक प्रेस से बोल रहे हैं हम लोग, कलियाचक ब्रेकिंग न्यूज। जी जी, वो सर जो खालतीपुर का बगल में जो रेल गेट है ना, खालतीपुर का बगल में जो रेल गेट है ना सर, उसका फ्लाईओवर का सैंक्शन हुआ तो सर अभी किस हालत में है? ये आप आधिकारिक रूप से पूछ रहे हैं कि ऐसे पूछ रहे हैं जस्ट इन्फॉर्मेशन के लिए? सर इन्फॉर्मेशन आपसे लेना है, अभी डीआरएम सर से हम लोग बात किए। आपका बात बोला कि उनसे आप जान लीजिए, उसके बाद जो आपका जो भी वो वीडियो में देना है दे दीजिएगा। अच्छा ओके ठीक है, सुनिए ना, ये जो हम लोग का बेसिकली आधिकारिक रूप से मैं दे नहीं सकता बट हाँ इन्फॉर्मेशन जरूर दे सकता हूँ मैं आपको। ये बेसिकली हम लोग का कंस्ट्रक्शन डिपार्टमेंट काम करता है जी, ठीक है, कंस्ट्रक्शन डिपार्टमेंट। तो यहाँ पे हमारे डिप्टी चीफ इंजीनियर है मीना साहब, वो बेसिकली देखते हैं, मालदा में ही बैठते हैं। हाँ डिप्टी सिंह कंस्ट्रक्शन जी, तो आप उनसे जाके एक बार बात कर सकते हैं और जितना मुझे मालूम है इसमें वो लैंड एक्विजिशन का प्रोसेस में है। अच्छा, ठीक है, जीएडी वगैरह सब बन गया है, मतलब ड्राइंग वाइंग सब है ऑलरेडी, सिर्फ लैंड एक्विजिशन होगा वर्क स्टार्ट हो जाएगा। हेलो हेलो जी, नमस्कार सर। नमस्कार, कलियाचक प्रेस से बोल रहे हैं सर, कलियाचक ब्रेकिंग न्यूज चैनल। अच्छा बताइए सर, हम लोग डीआरएम सर से बात किए, उनसे नंबर लिए हैं। ये जो खालतीपुर के जो बगल में रेल गेट है सर, उसका फ्लाईओवर का सैंक्शन हुआ है, अभी वो जो है कहाँ तक है काम? अभी उसमें हम लोगों ने एक टेंडर किया था सोयल इन्वेस्टिगेशन और उसका फिजिबिलिटी रिपोर्ट के लिए जी, तो सोयल इन्वेस्टिगेशन हो गया हमारा और उसका फिजिबिलिटी रिपोर्ट भी हो गया है, अलाइनमेंट प्लान भी अप्रूव हो गया किधर से आरओबी बनेगा जी, दैट हैज बीन अप्रूव्ड। उसके बाद में उसका प्रोसीजर होता है कि एक जीएडी बनता है जी, जनरल अरेंजमेंट ड्राइंग जी, दैट इज दैट हैज आल्सो बीन प्रिपेयर्ड एंड सबमिटेड टू हेडक्वार्टर जी जी। अच्छा, देन हेडक्वार्टर गेव ऑब्जर्वेशन जी,
टू सबमिट सोइल इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट, मतलब जो जमीन का आप लोगों का परीक्षा था वो हो गया है, सब हो गया है, हाँ कंप्लीट हो गया है। लैंड रिक्विजिशन का कोई प्रॉब्लम नहीं है, सरकार ने कर दिया है लैंड एक्विजिशन का, उसमें स्टेट गवर्नमेंट ने अभी डिमार्केशन नहीं किया है। अच्छा, उसका काम जो है स्टार्ट नहीं हुआ है। हाँ, मतलब स्टेट गवर्नमेंट ने, जो स्टेट गवर्नमेंट का लैंड डिपार्टमेंट होता है जी जी, उसको लेटर लिखा है आई थिंक 2 मंथ बिफोर। अच्छा, 2 महीना हो गया आप लोग जो है स्टेट गवर्नमेंट का जो लैंड डिपार्टमेंट में है उसमें आप लोग एप्लीकेशन कर चुके हैं। यस, लैंड मतलब जो हम लोगों को चाहिए ये जमीन वो देना। हाँ, तो वो लैंड डिपार्टमेंट को भी डिमार्केट करना है वो वहाँ पे। जी जी, तो अभी तक वहाँ से रिस्पांस आप लोगों का आया है? वहाँ हमने यहाँ पे जो एग्जीक्यूटिव इंजीनियर है मालदा में जी, पीडब्ल्यूडी के जो पीडब्ल्यू रोड्स, जी जी जी, उनसे पूछा था तो उन्होंने बोला कि अभी हमारा लैंड डिपार्टमेंट है वो ये काम देखेगा जी। तो एग्जीक्यूटिव इंजीनियर ने लैंड डिपार्टमेंट को चिट्ठी दे दिया है, मतलब दे दिया कि हम लोगों को पता चल रहा है अभी आप मतलब आपका बात सुन के कि आप लोगों की तरफ से जो है जो हाँ, काम है वो कंप्लीट आप लोग कर चुके हैं। यस, यही ना। हाँ, वही हम लोग जान रहे थे कि रेलवे का ये मतलब गफलती है कि इतना दिन हो गया नहीं हो रहा है या किसका है, तो अभी नहीं होगा, इसमें अभी चीजें एडवांस स्टेज में है। जी जी जी, आप लोगों की तरफ से जो है ये कंप्लीट हो चुका है, अभी जो लैंड का जो मैटर है वो राज्य सरकार देखता है, वही जो है लैंड लेकर आप लोगों को देंगे, यही ना। हाँ जी जी जी, ठीक है सर, धन्यवाद जो आप इन्फॉर्मेशन दिए इसके वजह से। चौक रेल गेट बंद थाकार कारणे प्रेगनेंट ओमेनरा सेखाने प्रसव करते बाध्य हयेछेन इत्यादि समस्या जखनी कलेचक ब्रेकिंग न्यूज चैनलेर कैमराय आमरा सुनते पेलाम, संगे संगे ए समस्याटा समाधानेर दिकेओ आमरा एगिये जावार चेष्टा करलाम, आर आस्ते आस्ते आज मालदा डीआरएम अफिस एखाने एसे जखनी आमरा तदंत करार शुरू करलाम जे कलेचक कलिकापुर रेल गेटेर समस्या एर समाधानटा कोन जायगाय আটকা পড়ে আছে, এখানকার সিনিয়র অফিসারদের সঙ্গে কথা বলে যেটা বুঝতে পারলাম যে আমাদের যে কালিয়াচক কালিকাপুর রেলগেট তার যে সমস্যা সেই সমস্যাটা রেল দপ্তর থেকে সম্পূর্ণভাবে সমাধানের পথে নিয়ে যাওয়া হয়েছে। এখন এখানকার দায়িত্বশীলী অফিসারদের সঙ্গে কথা বলে যেটা বুঝতে পারলাম যে এই সমস্যাটা যদি রাজ্য সরকার জমি দিয়ে দেয়, যত তাড়াতাড়ি রাজ্য সরকার জমি রেলওয়ের হাতে দিতে পারবে তত তাড়াতাড়ি কালিয়াচক যে কালিকাপুর রেলগেট তার ফ্লাইওভারের কাজ খুবই তাড়াতাড়ি শুরু করতে পারবে। এইটুকুন ইনফরমেশন নিয়ে কালিয়াচক ব্রেকিং নিউজ চ্যানেলের পক্ষ থেকে আমি আপনাদের সাথে এম এম রহমান, থ্যাংক ইউ, কালিয়াচক ব্রেকিং নিউজ চ্যানেল।